हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अपोलो होम्योपैथी। फ्रेंड्स, अपोलो होम्योपैथी में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है रेस्पिरेटरी डिजीज़। रेस्पिरेटरी डिजीज़ में अस्थमा, ब्रांकाइटिस, एम्फाइसेमा, नज़ल पॉलिप और इस्नोफिलिया, ये सबका एक एक करके एक एपिसोड में चर्चा होगी। तो आज का जो टॉपिक चर्चा करने जा रहे हैं अस्थमा है। अस्थमा क्यों होता है, इसका कारण क्या है, साइन सिम्टम क्या है, इसका इलाज क्या होगा, जिसको बोलचाल की भाषा में दमा भी कहते हैं। तो इसी बारे में चर्चा करें। चलिए आइए शुरू करते हैं। अस्थमा। फ्रेंड, अस्थमा क्या होता है? फ्रेंड्स, जो रेस्पिरेटरी आर्गन है, हमारी जो पाइप है, नली है हवा सांस लेने की, विंड पाइप, वो हमारे मुख से लेकर लंग तक कई भागों में डिवाइड हो जाता है। लंग तक पहुँचते पहुँचते छोटे छोटे नली में डिवाइड हो जाता है। उसके अंदर एक म्यूकस लेयर बना होता है। इस तरह का डिज़ाइन होता है ताकि कोई पार्टिकल अंदर न जाए, वो चिपक जाए, और म्यूकस के माध्यम से, जैसे आप छींकते हैं या खांसते हैं, उसके माध्यम से वो बाहर आ जाता है। तो फ्रेंड्स, होता क्या है, जो हमारी विंड पाइप है, जो रेस्पिरेटरी नली है, उसमें जब ल्यूमेन पतला हो जाता है, कंजेशन आ जाता है, तो सांस लेने में और बाहर निकालने में बड़ी दिक्कत आने लगती है। अस्थमा का जो मेन फीचर यही है कि उसकी पाइप में जो जगह होती है वो कम हो जाती है। जैसे कि आपके घर में नल की पाइप होती है या नाले के कहीं जाम हो जाता है, तो वहाँ पे पानी की सप्लाई कम हो जाती है और आवाज़ भी बदल जाती है। उसी तरीके से इसमें अब ये होता क्यों है? हमारी बॉडी फ्रेंड्स जो है एक रिएक्शन शो करती है। अगर आप परमानेंट किसी कोल्ड प्लेस पे हैं, या आपको सर्दी जुकाम बार बार होता है, या धूल है, स्मोक है, या कोई फाइन पार्टिकल अंदर जाता है, तो उसके लिए एक रिएक्शन शो करता है ताकि आपकी बॉडी बैलेंस बनी रहे, उसका कोई असर ना हो। इसमें होता क्या है, बहुत ही हाइपर रिएक्शन शो करता है, हाइपर सेंसिटिव हो जाता है और बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन हो जाता है। आप बार बार ठंडी हो रही है, अगर आपको सर्दी लग रही है, तो ये बहुत ज़्यादा रिएक्शन शो कर देगा। कोई स्मोक पार्टिकल जा रहा है, धूल जा रहा है, या कोई फीदर या कोई भी फाइन पार्टिकल अंदर जा रही नाक के माध्यम से, तो ये बहुत ज़्यादा रिएक्शन शो करता है, जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, हाइपर हो जाता है। जैसे कि आपके घर में कोई मेहमान आता है जिससे आप चिढ़ते हैं, तो कुछ लोगों का रिएक्शन होता है कि वो कुछ नहीं बोलते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनको भगा देते हैं। कुछ लोग इतने हाइपर होते हैं कि वो खुद को, अपने आप को बीट करने लगते हैं, मारने लगते हैं। इसी तरीके की इस नली में होता है कि वो इतना ज़्यादा रिएक्शन शो करने लगता है कि अपना ही नुकसान पहुंचाने लगता है। और ये बार बार होता है, एक्यूट कंडीशन में कई बार होता रहता है, जिसके बाद धीरे धीरे ये परमानेंट हो जाता है और हमेशा के लिए ल्यूमेन पतला हो जाता है, जगह कम हो जाती है पाइप में। सेम चीज़ यही अस्थमा में ऐसे होता है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसके साइन सिम्टम, आपको कैसे पता चलेगा। सबसे पहली जो सिम्टम है फ्रेंड्स, सांस लेने में, या तो आपको छोड़ने में दिक्कत होगी या सांस लेने में दिक्कत होगी। बार बार सांस लेंगे, सीढ़ी चढ़ेंगे तो आप बार बार सांस लेंगे, मेहनत करेंगे तो आप बार बार सांस लेंगे, हाँफने लगेंगे, आप मुंह से सांस लेने लगेंगे, नाक के साथ साथ आप मुंह से भी सांस लेते हैं। ये कॉलर बोन जो है ये प्रोमिनेंट हो जाता है, गला बैठने सा लगता है। ये शो करता है कि ये आदमी जो है सांस लेने में इसको दिक्कत हो रही है। आपके चेहरे पर एंजाइटी आ जाएगी, पसीना बहुत ज़्यादा होगा सांस लेने में, क्योंकि आप बार बार सांस लेंगे और हमारे लंग्स को जितना सांस चाहिए, जितनी हवा चाहिए, उतनी आप लेने की पूरी कैपेसिटी करेंगे। किसी भी माध्यम से आप बार बार सांस लेंगे या बहुत तेज़ी से उसको खींचेंगे, इस तरह से, और व्हीजिंग साउंड आएगा, साँ साँ की आवाज़ आएगी, बहुत ज़्यादा आप सांस चलने लगे, क्या हाँफने लगेंगे। तो ये इसका लक्षण है। खांसी भी ज़्यादा आएगी, जैसे उसमें बलगम कम होगा। तो ये फ्रेंड्स जो क्रोनिक पेशेंट हैं, जिनमें ऑलरेडी चल रहा है, उनके साथ मिलेगा। लेकिन अगर आप एक्यूट कंडीशन में हैं तो आपको ये दिक्कतें 1-2 दिन रहेगी, फिर हट जाएगा, फिर 1-2 दिन रहेगा, हट जाएगा। तो ये आपको देखना है कि आपके एक्यूट है या क्रोनिक है। अगर ऐसी कोई दिक्कत आपको है तो आप अपने आपके आसपास जो डॉक्टर हैं या आप जहाँ दिखा रहे हैं उससे कंफर्म करिए कि आपको क्या है, अस्थमा है या ब्रांकाइटिस या कोई रेस्पिरेटरी और डिजीज़ है। अगर आपके घर में कोई सफ़र कर रहा है, मम्मी पापा या कोई फैमिली में आपके सफ़र कर रहा है, अगर आपको भी सांस की कोई दिक्कत आ रही है, तो बिल्कुल आप इसमें देर न करें, उसको आप जल्दी से जल्दी इलाज कराएं, ताकि ये परमानेंट ना होने पाए और समय रहते इलाज हो जाए। तो ये फ्रेंड इसका जो है साइन सिम्टम है और इसका उपाय है। परहेज़ क्या करेंगे, आपका वेट न बढ़ने पाए, वेट कम होना चाहिए। सांस के मरीजों को टेंशन ज़्यादा न ले, टेंशन में बड़ी दिक्कत होती है, बहुत ज़्यादा जो है स्पाज्म आ जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है। तली भुनी चीज़ें न खाएं, ऐसे फैक्ट्री में काम न करें जहाँ पे फाइन पार्टिकल निकलते हों, धूल ज़्यादा हो या धुएँ ज़्यादा हो। शहर में अगर आप जाते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जाम होता है, गाड़ियों का धुआं होता है, तो आप मास्क लगा लें। घर में झाड़ू हो रहा है, उसमें बचें, आप छौंका नहीं लगाइए। आपके घर में आप कुत्ता बिल्ली इस तरह का कोई जानवर न पालें, क्योंकि सांस वालों को बड़ी दिक्कत होती है।
तो यही कुछ परहेज़ करना है आपको। बाकी बात करते हैं मेडिसिन की, क्या लेंगे जिसकी वजह से आपको आराम मिल सकता है। तो फ्रेंड्स मेडिसिन दो तरह बताएंगे, एक्यूट कंडीशन में और क्रोनिक कंडीशन में। तो फ्रेंड जैसे जो एक्यूट होता है उसमें तो बार बार आता जाता है लक्षण, दवा लेते हैं जल्दी सही हो जाता है, लेकिन अगर ये परमानेंट हो जाए तो दिक्कत होती है। तो अगर आप एक्यूट कंडीशन में हैं तभी आप मेडिसिन ले लें, ज़्यादा बेहतर है। परमानेंट हो जाएगा तो फिर मेडिसिन काम कम करेगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहली बात, अगर आप एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं, अगर आपकी मेडिसिन चल रही है तो उसको सडन आपको स्टॉप नहीं करना है। 2-4 दिन इसके साथ में आप मेडिसिन लेते रहिए, उसके बाद एलोपैथिक मेडिसिन को हटाइए। अगर आप मेडिसिन नहीं ले रहे हैं तो इसको आप शुरू कर सकते हैं। तो जो पहली मेडिसिन आपको मैं बता रहा हूँ वो है ट्यूबरकुलिन 200। ट्यूबरकुलिन 200 का सिंगल डोज हफ्ते में एक बार लेना है, केवल सुबह सुबह एक बार हफ्ते में 200 की ट्यूबरकुलिन की। दूसरी मेडिसिन लेंगे आप सोराइनम 200 की सुबह सुबह रोज़ एक डोज। अगर आपको ठंड ज़्यादा लगती है, अगर आप ठंड बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं तो सोराइनम 200 की सिंगल डोज सुबह सुबह लेंगे। अगर आप ठंड बर्दाश्त कर पाते हैं, गर्मी से दिक्कत ज़्यादा होती है तो सल्फ़र लेंगे, सोराइनम की जगह सल्फ़र 200 की सिंगल डोज पर डे लेंगे। दूसरी जो मेडिसिन लेंगे कालीबाई 30, 2 बूंद सुबह 2 दोपहर 2 शाम को। इपिकाक 30, 2 बूंद सुबह 2 दोपहर 2 शाम को। ये मेडिसिन आपकी कंटिन्यू चलती रहेगी। इसके साथ आप लेंगे नेट्रम सल्फ 6x, नेट्रम सल्फ 6x की 4 गोली सुबह 4 दोपहर 4 शाम को लेंगे। बात करते हैं एक मदर टिंचर जो आप लेंगे जो बहुत उपयोगी है। अगर आपकी कंडीशन अभी एक्यूट है, ताज़ा है, तो आप ब्लाटा ओरिएंटलिस की 10 बूंद और पैसीफ्लोरा की 60 ड्रॉप या 50 ड्रॉप पानी या गर्म पानी में मिला के रात में सोते समय ज़रूर लेंगे। इसको आप 1 हफ्ते तक लेंगे। उसके बाद सिर्फ आपको ब्लाटा 10 ड्रॉप, ग्रैंडेलिया 10 ड्रॉप 1 कप पानी गुनगुने पानी में लेना है। और स्पीडोस्पर्मा 10 ड्रॉप, ब्लाटा 10 ड्रॉप, ग्रैंडेलिया 10 ड्रॉप 1 कप गुनगुने पानी में सुबह दोपहर शाम 3 बार लेना है। ये कंटिन्यू लेना है। कंडीशन एक्यूट है तो पैसीफ्लोरा रात में लेना है, और नहीं तो फिर ब्लाटा, ग्रैंडेलिया और स्पीडोस्पर्मा लेना है, कंटिन्यू लेना है। ये मेडिसिन आप लेते रहेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। और परहेज़ के तौर पे आप एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको सांस की बीमारी है तो आप जो डस्ट पार्टिकल वाली जगह है, जहाँ कंपनी में आपके डस्ट की समस्या, उस कंपनी में आप ज़रा सा भी आप उससे बचे, काम ना करें वहाँ पे किसी भी तरीके का। और जहाँ पे धूल ज़्यादा हो या आप शहर में रह रहे हो तो आप मास्क का यूज़ करिए। घर में झाड़ू लग रहा है वहाँ से हट जाइए। मिर्ची का तड़का हो रहा है वहाँ से आपको बचना पड़ेगा। ये सब आपको करेंगे तो आप एक्यूट कंडीशन में बने रहेंगे, क्रोनिक में नहीं जाएंगे, आपको ज़्यादा आराम रहेगा, ताकि परमानेंट कंडीशन न बनने पाए। बस इतना ही अस्थमा के लिए फ्रेंड्स। चलिए आगे वीडियो में फिर और कुछ बताएंगे रिस्पायरेटरी के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।